ओके दोस्तों, वेलकम बैक। ये जो है महिंद्रा का यूगो गाड़ी है। इसका 4 पिन रिले हेडलाइट का है। ये पूरी तरह से जल चुका है, पूरा एकदम जल के खराब हो गया है। तो यहाँ जो ये रिले जल गया है, कस्टमर बहुत परेशान था। यहाँ पे हम 6 पिन रिले लगा रहे हैं। डुअल हेडलाइट रिले है ये कस्टमर बहुत परेशान। ये इसका जो है कपलर है, इसमें रिले लगता है, इसे हम निकाल लेंगे। अभी निकालने के बाद ये लगाएंगे। ये इसका पूरा वायरिंग है। ये 2 तार है, ये हेडलाइट का है। अभी यहाँ पे हम लगा दिए हैं, इसको लगा दिया मैंने। अब लाइट्स को देखेंगे। ये जला, अभी जलेगा। पहला हो गया, हेड डिम फुल दोनों हो रहा है। ओके।